एक छोटे से गांव का लड़का आरव रोज पास के कस्बे के कंप्यूटर सेंटर में कंप्यूटर सीखने आता था। दूसरे गांव की रहने वाली लड़की सिया भी वहीं क्लास लेने आती थी। दोनों की मुलाकात पहली बार वहीं हुई। जब सिया ने पहली बार आरव को देखा तो उसके दिल में कुछ अनजाना सा एहसास जग उठा। चेहरे पर मासूम मुस्कान और आंखों में सच्चाई ने उसे खींच लिया, लेकिन वो सीधे अपने दिल की बात कहने से डरती थी। वो इंतजार करती रही, सही वक्त सही लम्हे का। कई दिनों तक वे दोनों एक दूसरे को सिर्फ नजर भर देखते रहे। क्लास खत्म होने के बाद जब बाकी लोग चले जाते, सिया चुपके से आरव को देखने लगती और आरव भी मुस्कुरा देता। दोनों के बीच अब नजरों की भाषा बोलने लगी थी। फिर एक दिन सिया ने हिम्मत जुटाई। क्लास के बाद उसने धीमी आवाज में कहा, आरव, एक बात पूछूं? आरव थोड़ी हैरानी से बोला, हाँ कहो। सिया हल्की मुस्कान के साथ बोली, तुम्हारा नंबर दोगे? कभी कोई कंप्यूटर का सवाल समझ ना आए तो पूछ लूंगी। आरव ने उसकी आंखों में झांक कर देखा। सवाल कंप्यूटर का था, लेकिन जवाब दिल का। उसने बिना देर किए नंबर लिखकर उसकी कॉपी में रख दिया। उस दिन के बाद उनकी बातें सिर्फ कंप्यूटर तक सीमित नहीं रहीं। कभी सपनों की, कभी ख्वाहिशों की, कभी गांव की छोटी छोटी यादों की बातें होने लगी। धीरे धीरे ये रिश्ता गहराता गया। सिया ने सोचा था कि वो वक्त देखकर इजहार करेगी, लेकिन असल में इजहार तो उसी दिन हो गया था जब उसने आरव से उसका नंबर मांगा था। कहते हैं प्यार को जताने के लिए बड़े शब्दों की जरूरत नहीं होती, एक छोटी सी हिम्मत ही काफी होती है। आरव और सिया की दोस्ती अब मोहब्बत में बदल चुकी थी। रात रात भर बातें करना, एक दूसरे को सपने सुनाना, उनकी जिंदगी का सबसे हसीन दौर वही था। लेकिन किस्मत की लिखी कोई मिटा नहीं सकता। सिया के घर वालों ने उसकी शादी किसी और लड़के से तय कर दी। वो चाहकर भी अपने दिल की बात घर पर न कह सकी। उसने आरव से कहा, आरव, मैं मजबूर हूँ, शायद मैं तुम्हारी न हो पाऊँ, लेकिन तुम मेरी दुआओं में हमेशा रहोगे। उस दिन आरव के सारे सपने बिखर गए। वो खामोश हो गया, लेकिन उसकी आंखें सब कह गई। सिया की शादी हो गई। शहनाइयों के बीच आरव बहुत दूर खड़ा आसमान की तरफ देख रहा था। उसकी आंखों से बहते आंसू मानो यही कह रहे थे, प्यार सच्चा हो तो उसे पाने से ज्यादा उसकी खुशी अहम होती है। आरव ने सिया को कभी भुलाया नहीं, लेकिन उसने उसकी यादों को बोझ भी नहीं बनने दिया। वो मन ही मन हमेशा यही सोचता रहा,